इस आदमी ने और अपने दोस्तों मोटू देखते हैं, हिप्पो देखो को हिप्पो एक को छोटा सा दोस्तों ये पॉपकॉर्न दिया और हंसने लगा। उसे लगा कि पॉपकॉर्न इतना छोटा है कि हिप्पो उसे नोटिस ही नहीं कर पाएगा, लेकिन हिप्पो ने पॉपकॉर्न निगल लिया और अपना मुंह खोलकर फिर से खाने का इंतजार करने लगा। अगले दिन आदमी एक और बार बस एक छोटा सा टमाटर लाया और फिर से उसके मुंह में रख दिया। हिप्पो को बुरा लगा कि आदमी उसके साथ बार बार मजाक कर रहा है और उसे उसका फेवरेट खाना भी नहीं दे रहा। तो अगली बार वो उसके लिए एक बड़ा सा तरबूज लेकर आया। हिप्पो कल वाली बात को लेकर अभी भी थोड़ा नाराज था, तो आदमी ने उसे उसके नाम से बुलाया और उसे दिखाया कि वह उसके लिए क्या लाया है। उसने तरबूज उसके मुंह में रखा और हिप्पो ने भी पूरा तरबूज एक ही बाइट में खा लिया।